चलिए, आज जानते हैं कि अगर पृथ्वी घूमना बंद कर दे तो क्या होगा। यदि पृथ्वी अचानक घूमना बंद कर दे तो पृथ्वी पर भयानक मंजर देखने को मिलेगा। चारों तरफ तबाही ही तबाही होगी। 1100 मील प्रति घंटे की गति से हवा चलेगी और खुले मैदान में खड़ा एक आदमी बंदूक की गोली की तरह उड़ जाएगा और सुनामी लगभग कुछ भूभाग को छोड़कर पानी में डूब जाएगा। पल भर में सब कुछ नष्ट हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।